हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में लाया हूँ प्रो डॉट का चीपेस्ट प्राइस कीबोर्ड। आज मैं इसकी अनबॉक्सिंग कराने वाला हूँ और चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। इसे मैं ओपन करता हूँ। कहाँ से उसे ओपन करना है। फ्रेंड्स, कुछ इस टाइप की पैकिंग आती है इसकी, आप देख सकते हैं। क्लोज बाय लुक, कुछ इसका ऐसा लुक है और काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है जो कि 200 रुपये मिल जाता है हमें अमेज़ोन पर। लोकल मार्केट में ही फ्रेंड्स आपको ये 200 रुपीज़ का आराम से मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसके बॉक्स पर लिखी है। मैं कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह बता देता हूँ आपको। जैसा कि फ्रेंड्स स्टैंडर्ड कीबोर्ड है, आप देख सकते हैं। और ये USB में आता है और इस पर प्राइस जो लिखी हुई है 450 रुपये प्राइस लिखी हुई है, लेकिन ये 450 रुपये का नहीं है। ये मैक वगैरह सब में वर्क करता है आपको और मेड इन इंडिया है। काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, आप इसकी डिटेल्स वगैरह जान सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर कीबोर्ड आपको परचेज़ करना है तो आप अमेज़ोन से परचेज़ कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ नहीं मिलेंगे, अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।